जानवरों की ऐसी आवाज जिन्हें रात में सुन लिया तो फटके चार हो जाएंगी। सबसे पहले है पीहा। इसकी आवाज को कसम से जब स्लो मोशन में सुना गया तब इसकी आवाज बिल्कुल बुलिस साइरन जैसी लग रही थी। नेक्स्ट है लूम, जिसे अगर कोई अंधेरी रात में सुन ले तो उसकी नानी याद आ जाएंगी। नेक्स्ट पे है चलती फिरती गन AK-47, जिसका नाम है शियोबुल, जिसे सुनकर ऐसा लगता है कि कोई AK-47 लेकर हमारी तरफ आ रहा हो।